बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज बारिश के नए ताकतवर मगरबी सिस्टम के हवाले से बड़ी अहम खबर सामने आ चुकी है। आज 12 मार्च बुध के रोज़ और आने वाले दिनों में कराची, हैदराबाद समेत सूबा सिंध के तमाम इलाकों का मौसम कैसा रहेगा, कहां कहां गरज चमक तेज़ हवाओं के साथ बारिश के इम्कानात होंगे और साथ ही साथ समंदरी हवाओं की क्या सूरत हाल होगी। मज़ीद बारिशों का नया ताकतवर मगरबी सिस्टम मुल्क में कब दाखिल होने का इम्कान है और नए सिस्टम से सूबा सिंध के कौन कौन से इलाकों में बारिशों की तवक्को है। इस दौरान सूबा सिंध के बड़े शहर कराची और हैदराबाद के मौसम की क्या सूरत हाल होगी और बारिश के कितने फ़ीसद इम्कानात होंगे। मौसम की ताज़ा तरीन अहम रिपोर्ट पेश खिदमत है। लेकिन नाज़रीन, ताज़ा तफसीलात में जाने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि मौसम के हवाले से लम्हा बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल वेदर इन्फो को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, महकमा मौसमियात और तमाम मौसमियाती मॉडल्स की ताज़ा तरीन रिपोर्ट और हमारी पेशगोई के एन मुताबिक इस वक्त मुल्क के अक्सर और बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और गर्म है, लेकिन नए सिस्टम के ज़ेर असर मुल्क के बालाई और मगरबी इलाके बारिशों की जद में हैं। साथ ही साथ इस वक्त कराची, हैदराबाद समेत सूबा सिंध के तकरीबन तमाम इलाकों में मतला साफ और मौसम गर्म है। इंशाअल्लाह ताला आज से ही गर्मी की शिद्दत में कमी आना शुरू हो जाएगी, क्योंकि नाजरीन आज शाम रात से एक ताकतवर मगरबी सिस्टम पूरी शिद्दत के साथ मुल्क में दाखिल होगा। नए सिस्टम के ज़ेर असर मुल्क के तकरीबन 90% इलाकों में शदीद गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ तेज से मूसलाधार बारिश और ओलाबारी के वाज़े इम्कान मौजूद होंगे। आने वाले नए सिस्टम में शिद्दत 13 से 15 मार्च को आने की तवक्को है। इस नए आने वाले सिस्टम से मुल्क के बालाई, मगरबी और पंजाब के जनूबी इलाकों में शदीद मौसमी हालात पैदा होने का खदशा है। मजीद बात करें अगर सूबा सिंध के मौसम की, तो नाजरीन नए मगरबी सिस्टम के ज़ेर असर आज सूबा सिंध के ज़्यादातर इलाकों में दोपहर के टाइम गर्मी की शिद्दत में इजाफे का इम्कान है। ख़ास तौर पर जनूब मशरकी सिंध, जिनमें कराची, ठट्ठा, बदीन, हैदराबाद, नगर पार्कर समेत थार पार्कर के भी ज़्यादातर इलाकों में दर्जा हरारत 38 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड होने का खदशा है। लेकिन नाजरीन, सूबा सिंध वालों के लिए अच्छी खबर यह है कि आज दोपहर से ही जनूब मगरबी तेज़ हवाएं सूबा सिंध में चलने का इम्कान है। मजीद 14 से 16 मार्च के दौरान सूबा सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश के भी इम्कान मौजूद होंगे, जिनमें खास तौर पर सखर, खैरपुर, शिकारपुर, लाड़काना, दादू, शादातपुर, सांगड़ और आसपास के मुख्तलिफ इलाके शामिल हैं। साथ ही साथ अगले 2 से 3 रोज़ के दौरान कीरतर के पहाड़ी इलाकों पर भी बादल बनने की तवक्को है, जिससे कहीं कहीं बारिश के इम्कान होंगे। कराची शहर में मौसम की बात की जाए तो नाजरीन, कराची के मौसम में आज से तब्दीलियां रूनुमा हो सकती हैं। गुज़िश्ता 5 रोज़ से जारी हीट वेव का अब मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा हो चुका है। आज का दिन भी कराची में गर्म रहेगा, लेकिन हवाओं में तेज़ी आने के सबब पसीने वाली गर्मी में कमी मुतवक्किल है, वल्लाहु आलम। और मज़ीद आपको बताते चलें कि जुमा के रोज़ से कराची शहर में बादलों में इजाफा देखने को मिलेगा और साथ ही साथ नाज़रीन जुमा के रोज़ से इंशाअल्लाह ताला कराची शहर में बादलों में इजाफा देखने को मिलेगा। जुमा के रोज़ कराची के करीब गरज चमक के सिलसिले तश्कील पा सकते हैं और कहीं कहीं हल्की बारिश के भी इम्कान मौजूद रहेंगे, वल्लाहु आलम। याद रहे नाज़रीन कि हम सिर्फ तमाम पैरामीटर्स को देख कर बारिशों के इम्कान बताते हैं, बाकी बारिश का होना या ना होना वो अल्लाह पाक के हुक्म पर मौकूफ़ है। मज़ीद अपडेट्स का सिलसिला जारी रहेगा मौसम के हवाले से, बारिशों के हवाले से और बारिश के नए सिस्टम्स के हवाले से। जैसे जैसे अपडेट्स आती रहेंगी आप तक पहुंचाते रहेंगे। तब तक के लिए आप देखते रहिए हमारा चैनल वेदर इन्फो।